इनके यहाँ से ऑल्टो 800 ली थी। बहुत ही बढ़िया गाड़ी है और इतनी वेल मेंटेन्ड है, वेल क्लीन है, प्रोफेशनलिज्म है, ट्रांसपेरेंसी है। अगर आप रिफंड भी के बारे में आप सोच रहे हो तो रिफंड तुरंत के तुरंत आ जाता है। भैया भी बहुत बढ़िया है और बिंदास आप कोई भी गाड़ी ले सकते हो। हम तो रिकमेंड करेंगे ऑल्टो 800, लॉर्ड ऑल्टो। भैया से पीछे कार बहुत बढ़िया थी, चलने में बहुत बढ़िया है। सब कार भी अच्छी है, सर्विस है। आप कैसे भी लेके जाओ, कहाँ भी लेके जाओ, आपको कार कभी प्रॉब्लम देने नहीं वाली है और सर्विस सब बेस्ट है। आप यूज़ करो और एंजॉय करो राइड और अपना ट्रिप मज़े से चले जाओगे।